हेलो देयर। सो आज मैं एक नया सिस्टम बनाऊंगा विथ जेब्रोनिक्स आर्गो कैबिनेट। जो ये जेब्रोनिक्स की तरफ से एक नया कैबिनेट आया, जो इसका पुराना मॉडल था वो थोड़ा सा बड़ा साइज़ का था, ये थोड़ा सा छोटा है। तो इसमें M80X एंड ITX मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। पुराना वाले में ATX मदरबोर्ड सपोर्ट करता था। सो आप देख सकते हैं कैबिनेट, इसमें फ्रंट आईओ पे टॉप आईओ, फ्रंट में तो कुछ नहीं है। टॉप आईओ पे टाइप-C, USB 3, USB 2 हेडफोन। ये लाइट का है, जो फैन का, कैबिनेट का जो फैन का लाइट्स है उसको चेंज कर सकते हैं इससे। ये पावर बटन। बाकी बिल्ड क्वालिटी इसका अच्छा ही है। नॉर्मली जेब्रोनिक्स का तो इतना क्वालिटी अच्छा नहीं रहता, बट इसका अच्छा ही है। और ये है जिससे बनाऊंगा, अभी फ़िलहाल मैं ऐसे चला रहा था इसको, तो फाइनली इसको आज नया एक केस मिलेगा। सस्ता जुगाड़ गया, ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं किया, बाद में करूँगा फिर से। तो फाइनली इसको असेंबल करके फास्ट टेस्ट कर लेते हैं। सो अभी फास्ट बूट करते हैं सिस्टम का और देखते हैं रिजल्ट क्या है, काम करता है या सारा मेहनत बेकार गया। ओके, पावर सप्लाई का स्विच ऑन करना मत भूलना। फाइनली पोस्ट हुआ, इसका रैम अच्छी तरह से नहीं बिठा था, तो इसको ओपन करके फिर से बिठाया, तो अभी हुआ। और जो LED स्विच है उसके से कलर आप चेंज कर सकते हैं। और मैंने डीप कूल का लिक्विड कूलर लगाया, और नीचे स्पेस है, चाहो तो 2 और फैन 120 मिलीमीटर का लगा सकते हैं।